सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल किंग ऑफ वेस्ट एंड बेस्ट में। तो आज हम एक ग्राइंडर बनाएंगे इस मोटर से। मैं आपको एक ग्राइंडर बनाकर दिखाता हूँ। तो उससे पहले अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं यहाँ पर एक ग्राइंडर मशीन का जो हमारा कटर होता है वो ले रहा हूँ और एक ये सीडी की मोटर ले रहा हूँ। तो इसका मैंने ये जो बीच में वो लगाया हुआ है ये भी हमारे डीवीडी प्लेयर में से ही निकाला हुआ है, जो कि मोटर के ऊपर लगा होता है। उस पर हमारे डिस्क फिट होते हैं। उसे मैंने यहाँ पर ला के फेविक्विक और ग्लू गन सच्चे से चिपका दिया है। मैं इससे ही सब कुछ घिसता हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि आपको भी ये मैं दिखा दूँ। मेरे पास है, मैंने बनाया हुआ है पहले से। तो इसे मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है और मैं इसमें अब पावर सप्लाई दे दूँगा। मैं आपको आने वाली वीडियो में एक पावरफुल ग्राइंडर मशीन और ड्रिल मशीन भी बनाकर दिखाऊंगा, तो उसके लिए एक लाइक तो हो जाए। तो गाइस इसका आप हैंडल भी बना सकते हो पूरा। आप सेफ्टी के लिए फुल इसमें जो करना चाहें वो कर सकते हो, लेकिन मैं आपको फ़िलहाल ऐसे ही चला कर दिखा रहा हूँ। ये देखिए, और मैं आपको इससे हमारा जो स्क्रू ड्राइवर है इससे मैं घिस कर दिखा रहा हूँ। ये देखिए। सो गाइस ये हमारा बहुत अच्छी तरह से वर्क कर रहा है और इस मोटर का आरपीएम बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसका टॉर्क बहुत कम है, इसलिए आप इससे कुछ हार्ड चीज़ काट नहीं सकते हैं। लेकिन मैं आगे की वीडियो में आपको बनाकर दिखाऊंगा। वो एक पावरफुल ग्राइंडर मशीन और ड्रिल मशीन भी बनाकर दिखाऊंगा। तो इसने हमारे स्क्रू ड्राइवर को अच्छे से घिस दिया है। ये देखिए, अगर आपके पास हाई आरपीएम की मोटर है तो उसमें आप इसे लगा सकते हो। देखिए, इसने हमारे स्क्रू ड्राइवर जो पहले था उससे अच्छे से रब कर दिया है। और इस मोटर का टॉर्क कम है, इसलिए हम इस पर अगर ज़्यादा लोड डालते हैं तो ये रुक जाती हैं। मैं आपको ये जो हम मेरे पास एक लोहे की पत्ती है, इसे मैं आपको घिस कर दिखाता हूँ। तो मैंने इसे चालू कर दिया है और अब मैं आपको इसे घिस कर दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, फ्रेंड्स ये देखिए, इसने थोड़ी देर में इसे घिस दिया है। तो गाइस आप देख सकते हो कि इसने इसको अच्छे से रब कर दिया है। और मैं आपको एक और बार इसे दिखा दूँ। और आपको मोटर में इस कटर को अच्छे से फिक्स करना है फ्रेंड्स। अगर ढीला रह गया तो निकल सकता है और आपको चोट भी लग सकती है कहीं पे, इसलिए अगर आप ये बनाओ तो थोड़ी सावधानी रखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से रब कर रहा है और ये किसी चीज़ को काट पाता है या फिर नहीं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, इसने अच्छे से रब कर दिया है। तो गैस मैं अब आपको ये जो हमारा टेस्टर होता है स्क्रू ड्राइवर, इससे मैं आपको रब करके दिखाऊंगा। ये देखिए। सो गाइस ये हमारे इसको अच्छे से रब करना। ये कैसे इसमें से आग जैसे निकल रही, इसमें बहुत ज़्यादा स्पार्क हो रहा है। तो देखिए गाइस, इसने इसे अच्छे से रब कर दिया है। सो गाइस अब मैं आपको इससे कुछ काट कर भी दिखाता हूँ कि ये किसी को काट सकता है या फिर नहीं। तो मैंने ये बोर्ड ले लिया है एक हमारे एलईडी लाइट का जो होता है, और इसे मैं आपको काट कर दिखाता हूँ। ये पीसीबी बोर्ड है, इसे मैं आपको काट कर दिखाता हूँ। और इस पर अगर ज़्यादा लोड डालेंगे तो ये रुक जाएगी। इस पर ज़्यादा लोड डालना पर ये रुक जाएगी, क्योंकि इसका टॉर्क बहुत कम है, इससे हमें ज़्यादा इस पर लोड नहीं डालना है। ये देखिए,
ऐसे रुक गए, मैंने थोड़ा सा हल्का सा दबाया और ये रुक गए, तो इसे इसने ये काट दिया। देखिए, आपके पास अगर हाई आरपीएम और हाई टॉर्क की मोटर है तो आप इससे बनाइए, बहुत अच्छा वर्क करेगा। अब मैं आपको ये जो हमारे लोहे की पत्ती है इसे भी काट कर दिखाता हूँ कि ये इसे काट पाता है या फिर नहीं काट पाता। तो गाइस, ये वीडियो एकदम रियल है, ये वीडियो फेक नहीं है फ्रेंड्स। मैं आपको इससे लाइव एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि इसे काट पाता है या फिर नहीं। तो गाइस, इसने इसको काटा तो, लेकिन बहुत कम ये काट पा रहा है क्योंकि ये हमारी मोटर ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है इसलिए। लेकिन आप इससे स्क्रू ड्राइवर वगैरह कुछ भी आसानी से सेटअप कर सकते हो, या फिर प्लास्टिक की चीज़ आप काट सकते हो इससे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आगे की ऐसे अमेजिंग। लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं ऐसे अमेजिंग वीडियो।